So today I'm going to speak on the top. The title is a little bit different. तो आज का जो विषय है वो थोड़ा सा अलग है. Same thing, but the baptism and the filling of the Holy Spirit. वही चीज है, परंतु बपतिस्मा और पवित्र आत्मा से भरना. So there is a great need about to know about the Holy Spirit. तो पवित्र आत्मा के जानने के विषय में एक बड़ी जरूरत है. And the topic is not small, it's quite big. और जो विषय है वो छोटा नहीं है, काफी बड़ा है वो. So I don't know how many parts will be there. This is part one. मैं नहीं जानता कि इसके कितने भाग होंगे. ये भाग एक है. There will be definitely the part two, but there could be a part three also. और दूसरा भाग इसका जरूर होगा, परंतु हो सकता है कि तीसरा भाग भी हो. So now children, this message is for you also. तो बच्चों, ये जो संदेश है वो आपके लिए भी है. Okay. So we are speaking about the Holy Spirit. तो हम पवित्र आत्मा के बारे में बात कर रहे हैं. The Holy Spirit was mentioned from the beginning of the Bible itself. बाइबल के शुरुआत से ही पवित्र आत्मा के विषय में कहा गया है. We see in Genesis chapter 1 verse 2. उत्पत्ति की किताब पहला अध्याय के दूसरे वचन में हम देखते हैं. It says, and the earth was formless and void, and darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was moving on the surface of the waters. और पृथ्वी बेडोल और सुनसान पड़ी थी, और गहरे जल के ऊपर अंधियारा था, तथा परमेश्वर का आत्मा जल के ऊपर मंडलाता था. The Spirit of God was moving on the surface of the waters right from the beginning, it was, the word says. शुरुआत से ही, इस पृथ्वी की शुरुआत से ही परमेश्वर की जो आत्मा है वो जल के ऊपर मंडलाता था. And in the Old Testament we see that the Holy Spirit is mentioned about the Holy Spirit coming upon different people. और पुराने नियम में हम देखते हैं कि अलग-अलग लोगों के ऊपर पवित्र आत्मा उतरता था. The Holy Spirit came upon the judges and the prophets. और जो याजक है उनके ऊपर पवित्र आत्मा उतरता था, और जो नबी है उनके ऊपर पवित्र आत्मा उतरता था. The person called judge called Othniel. Othniel नाम का जो न्यायी था. Gideon. Samson. Simpson. And the prophets, then King David and Samuel and many other prophets. दाऊद के ऊपर, बहुत सारे नबियों के ऊपर. The Holy Spirit came upon them and they prophesied. पवित्र आत्मा उनके ऊपर उतरा और उन्होंने भविष्यवाणी की. And they did great things. और उन्होंने बड़े-बड़े कार्यों को किए. Samson was filled with tremendous strength to destroy so many enemies. शिमशोन जो है बहुत ही सामर्थ्य से भर गया था, ताकि वो दुश्मनों को हरा सके उसके द्वारा. Even during the beginning of the New Testament times. और नए नियम के शुरुआती दिनों में से ही. The Holy Spirit we read has touched many lives. अब हम देखते हैं कि पवित्र आत्मा ने बहुत सारे जीवनों को छुआ था. Filled with people. लोगों को भर दिया था. Like Zechariah, Elizabeth. जैसे कि हम देखते हैं एलिशाबा के बारे में, जकरिया के बारे में. Joseph, Mary. यूसुफ और मरियम. Simeon, Anna. शिमयन और हन्ना. And all that. बहुत सारे लोग. So now we can say that this the periods, there are, you can say three periods. हम कह सकते हैं कि तीन समय हैं. The Old Testament period was a period where God the Father was primarily doing the things. और पुराने नियम का जो समय है, हम उसे कह सकते हैं कि वहाँ पे परमेश्वर पिता जो है वो सारे कार्यों को कर रहे थे. Then we see a time when Jesus came. फिर हम एक समय को देखते हैं जहाँ पे प्रभु यीशु मसीह आते हैं. And we see the activities of Jesus. और फिर हम यीशु मसीह के कार्यों को देखते हैं. During that short time. वो थोड़े समय के समय पर. But after Jesus went, now it's the time of the Holy Spirit. यीशु मसीह के जाने के बाद अब ये जो समय है, ये पवित्र आत्मा का समय है. It's the Bible, the people say it's the dispensation of the Holy Spirit. तो जैसे कि बाइबल में कहा गया है कि जो पवित्र आत्मा का उतरने का, सबके ऊपर आने का समय. So the Holy Spirit is a person. पवित्र आत्मा जो है वो एक व्यक्ति है. Sometimes you know, because it's the word is Holy Spirit, sometimes we call it will come. कई बार जब चूंकि नाम दिया गया है पवित्र आत्मा है, तो हम कहते हैं कि वो आएगा. But Holy Spirit is a person. परंतु पवित्र आत्मा जो है वो एक व्यक्ति है. Just like God the Father is a person. जैसे कि पिता परमेश्वर एक व्यक्ति है. Just like Jesus is a person. जैसे कि यीशु एक व्यक्ति है. The Holy Spirit is a person. पवित्र आत्मा भी एक व्यक्ति है. Okay. So we have to, when we refer to him, we have to say him.
जब हम उसे उसके बारे में बोलते हैं तो हमें वो है उसके वो उसके बोलना चाहिए. The Holy Spirit is the third person of the Trinity. और पवित्र आत्मा जो है त्रित्व में तीसरे व्यक्ति हैं. The Father, the Son, and the Holy Spirit. पिता, पुत्र, पवित्र आत्मा. Now about Trinity, we cannot explain Trinity. हम त्रित्व को जो है समझा नहीं पाएंगे. But we, because it is written in God's word, we believe. और परंतु परमेश्वर के वचन में वो लिखा हुआ है इसलिए हम विश्वास करते हैं. I found that all godly men of God believe about the Trinity. मैंने देखा है कि परमेश्वर की जितनी भी ईश्वरीय व्यक्ति हैं वो त्रित्व की जो बातें हैं उसे विश्वास करते हैं. But you find different cults and all they separate God and say is Jehovah. अगर अलग अलग झुंडों के बारे में मैं कहूंगा तो कुछ लोग कहते हैं कि परमेश्वर को यहोवा कहते हैं. So you have Jehovah's witnesses. और वहां पे यहोवा के विटनेस होते हैं. Then you have people only separate Jesus. और फिर कुछ लोग जो हैं कुछ झुंड के लोग से प्रभु यीशु मसीह को अपनाते हैं. And that's called Jesus only. और वो कहते हैं सिर्फ यीशु मसीह. So all sorts of confusion. तो ऐसे बहुत सारी गड़बड़ियां हैं. But we believe in the Trinity because हम त्रित्व पे विश्वास करते हैं क्योंकि the word of God joins these three together in different places. क्योंकि परमेश्वर का जो वचन जो है इन तीनों व्यक्तियों को अलग अलग जगहों में वो एक कर देता है. One is Matthew chapter 28. पहली बात मत्ती की किताब उसके 28वें अध्याय में उसका 19वां वचन. It says, and you shall make disciples and baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Don't need to read it. Okay. यहाँ पे कहा गया है कि तुम बपतिस्मा दोगे और पिता पुत्र पवित्र आत्मा के नाम से लोगों को बपतिस्मा दोगे. And in 2 Corinthians chapter 13 verse 14 it says. दूसरा कुरिन्थियों 13वां अध्याय के 14वें वचन में कहा गया है. It says a benediction which says the grace of our Lord Jesus Christ. वहाँ पे कहा गया है कि प्रभु यीशु मसीह का अनुग्रह. The love of God. परमेश्वर का प्रेम. And the fellowship of the Holy Spirit. और पवित्र आत्मा की सहभागिता. So these three are combined. तो इन तीनों को एक साथ मिलाया गया है. So that's why we the Holy Spirit is a important person in the Trinity. इसलिए हम देखते हैं कि पवित्र आत्मा जो है वो त्रित्व में बहुत ही महत्वपूर्ण एक व्यक्ति हैं. Now the Holy Spirit, Jesus mentioned about the Holy Spirit a lot of times in from John chapter 14 to John chapter 16 especially. योहन्ना की किताब 14वें अध्याय से 16वें अध्याय तक प्रभु यीशु मसीह ने पवित्र आत्मा के बारे में बहुत बार बताया है. So the Holy Spirit is called a helper. पवित्र आत्मा को सहायक कहा जाता है. A teacher. शिक्षक कहा जाता है. A guide. और अगुवा कहा जाता है. An interceder. और मध्यस्थी करने वाला कहा जाता है. All this is mentioned in from John chapter 14 to John chapter 16, you'll find it. ये सारी बातें जो है आपको यहोना की किताब 14 से लेकर 16वां अध्याय तक पढ़ेंगे तो वहाँ पे आप देख पाते हैं. So we see that the Holy Spirit is very much important in our Christian life. तो हम देखते हैं कि हमारी मसीही जीवन में जो है पवित्र आत्मा जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है. Though he is God, he is called a helper. भले ही वो परमेश्वर है तब भी उनको सहायक के रूप में कहा गया है. We should be happy to be a helper to other people. तो भाइयों बहनों हमें जो है दूसरों के मददगार होने के लिए बहुत ही आनंदित होना चाहिए. Word of God says that the wife is the helper to the husband. परमेश्वर का वचन कहता है कि जो पत्नी है वो पति के लिए सहायक है. It is just the ministry how the Holy Spirit is. The Holy Spirit is a helper to us. और ये सेवकाई जो है पवित्र आत्मा का ही है क्योंकि पवित्र आत्मा हमारे लिए सहायक के रूप में होता है. And in the church there is a ministry called helps. और कलीसिया के अंदर भी एक सेवकाई होती है जिसको सहायक हम कहते हैं. Brothers and sisters, all of us can be a part of that ministry. भाइयों बहनों हम सभी जो है उस सेवकाई के भागीदार हो सकते हैं. So then the Holy Spirit is a teacher. और फिर पवित्र आत्मा जो है एक शिक्षक है. The one who teaches us. जो हमें सिखाता है. It says in 1 John, it says that you have the anointing and the anointing will teach you. और पहले योना में कहा गया है कि तुम्हारे ऊपर अभिषेक और अभिषेक तुम्हें सिखाएगा. The new covenant says all shall know me from the least to the greatest of them. और परमेश्वर का वचन कहता है कि छोटे से लेके बड़े तक सभी लोग मुझे जानेंगे. And who is the one who teaches us? और कौन है जो हमें सिखाता है? It's the Holy Spirit. वो पवित्र आत्मा ही है. Living within us. जो हमारे अंदर वास करता है. Then he's a guide. और फिर एक अगुवा है वो. He's the one who guides us in our life. हमारे जीवन में वो हमारी अगुवाई करता है. In temptations he's our guide. जो हमारे प्रलोभन आते हैं तब भी हमारी अगुवाई करता है. Danger, he will be our guide. जब कोई भी खतरा होता है तब भी हमारी अगुवाई वो करता है. And he's an intercessor. He's intercedes for us. और वो हमारा मध्यस्थी करने वाला हमारे लिए मध्यस्थी करते रहता है. Okay.
And he is called the spirit of truth. और उसे सच्चाई की आत्मा कहा गया है. Holy Spirit is the spirit of truth. पवित्र आत्मा जो है सत्य की आत्मा है. And he will love the people who love the truth. और वो उन लोगों से प्रेम रखेगा जो सत्य से प्रेम रखते हैं. Sisters, if there is any deceit in us, he will not be living us. देखिए भाई बहनों, अगर हमारे अंदर कोई धोखे की छल की बात है तो वो हमारे अंदर वास नहीं करेगा. Because he is the spirit of truth. क्योंकि वो जो आत्मा है वो सत्य की आत्मा है. And then he is a person who can be grieved. और वो एक ऐसा व्यक्ति है जो दुखी किया जा सकता है. Okay, we as people get grieved, right? देखिए वो हम ऐसे लोग हैं जो दुखी हो जाते हैं. This is something we have to be really careful. तो इस मामले में हमें बहुत ही सावधान होना चाहिए. Then read that in Ephesians 4:30. हम उसे पढ़ सकते हैं एफिसियों की किताब 14 अध्याय उसके 30वें वचन में. It says, do not grieve the Holy Spirit. वहाँ पे कहा गया है कि पवित्र आत्मा को दुखी मत करो, खेदित मत करो. Ephesians 4:30 says. एफिसियों 4 उसका 30वां वचन. And do not grieve the Holy Spirit of God by whom you are sealed for the day of redemption. और परमेश्वर के पवित्र आत्मा को शोकित मत करो जिससे तुम पर छुटकारे के दिन के लिए छाप दी गई है. And you know, just before that it says, let no unwholesome word proceed from your mouth, and only such a word as is good for edification according to the need of the moment, that it may give grace to those who hear it. और उसके पहले के वचन में ऐसा लिखा हुआ है, कोई गंदी बात तुम्हारे मुंह से ना निकले, पर आवश्यकता के अनुसार वही जो उन्नति के लिए उत्तम हो, ताकि उससे सुनने वालों पर अनुग्रह हो. Brothers and sisters, especially when we speak something unkind and something bad, Holy Spirit is grieved. देखिए भाई बहनों, जब भी हम कोई करुणा बिना बातें करते हैं या तो फिर कोई गंदी बातें करते हैं तो पवित्र आत्मा जो है वो शोकित हो जाता है. He is grieved whenever we do some sin. जब भी कोई हम पाप करते हैं तो वो दुखी हो जाता है. See, one preacher had spoken like this. एक प्रचारक ने ऐसा प्रचार किया था. See, when we have some quarrel, maybe it may be at a home or maybe in the church or something like that. देखिए जब हम हमारे बीच में कोई झगड़ा होता है कलीसिया के अंदर या घर में. You know, the Holy Spirit is likened to a dove. Sorry, baba. Dove. पवित्र आत्मा को जो एक कबूतर की नहीं उसके सदृश में कहा गया है. The dove is a very innocent and harmless bird. कबूतर जो है बहुत ही मासूम और हानि के बिना वाला एक पक्षी होता है. So when we have this friction and fighting and quarreling, the dove just flies off. और जब भी हमारे बीच में जो संघर्ष होता है, लड़ाई झगड़े होते हैं, तो ये जो कबूतर है वो उड़ जाता है. Dove is the one who likes peace. और कबूतर वो है जिसे शांति पसंद है. So the Holy Spirit can be grieved. और पवित्र आत्मा शोकित हो सकता है. And there's one prayer in our heart we should never forget is, Lord, help me not to grieve you. और एक जो प्रार्थना जो हमारे हृदय में हमेशा होना चाहिए, हम कभी उसे ना भूलें कि परमेश्वर हम आपको दुखी ना कर दें. David said, do not take the Holy Spirit away from me. पवित्र दाऊद ने कहा कि परमेश्वर पवित्र आत्मा को मेरे अंदर से दूर मत करो. So to not have the Holy Spirit is a very terrible life. पवित्र आत्मा का हमारे जीवन में ना होना जो है बहुत ही भयानक सा एक जीवन है. So there's another thing that we can quench the Holy Spirit. और दूसरी बात है, हम पवित्र आत्मा को बुझा सकते हैं. That means that is in 1 Thessalonians chapter 5. वो कहा गया है पहला तसलोनियों 5वें अध्याय में. Verse 19. 19वां वचन उसका. Do not quench the spirit. आत्मा को ना बुझाओ. Next verse says, do not despise prophetic utterances. उसका अगला वचन कहता है कि भविष्यवाणियों को तुच्छ ना जानो. What is the meaning of quenching the Holy Spirit? आत्मा को बुझाने का मतलब क्या होता है? The Holy Spirit is speaking. When you want to quench a fire, you put water over it and quench it, right? जब पवित्र आत्मा बात करता है, जब भी हमें कोई आग बुझाना होता है तो हम पानी छिड़क कर उस आग को बुझा देते हैं. So when the Holy Spirit is speaking to us, जब पवित्र आत्मा वैसे हमसे बात जब करता है, and we don't want to listen to it, और हम उसकी सुनना नहीं, listen to that word, हाँ, हम उसके शब्द को सुनना नहीं चाहते हैं, quenching the Holy Spirit. तब हम पवित्र आत्मा को बुझा रहे हैं. Many times it comes in a prophetic utterance. कहीं बार ये जो भविष्यवाणी के द्वारा हमारे पास आ सकता है. Prophetic utterance is when we share the word, prophecy can come forth. जब भी वचन बांटते हैं तभी भी भविष्यवाणी के वचन हमारे पास आ सकता है. As the word comes, whether you're
quenching it or were you receiving? और जैसे ही शब्द हमारे पास आता है तब क्या हम बुझाते हैं उसे या तो फिर ग्रहण कर लेते हैं? So these are the wonderful things that the Holy Spirit does. तो ये सारे अद्भुत सी चीजें हैं जो कि पवित्र आत्मा करता है. So we receive the Holy Spirit when we are born again. जब हमारा नया जन्म होता है तब हम पवित्र आत्मा को पाते हैं. Okay. Bible says in John chapter 3 verse 5 that when you are born of the Spirit. और यूहन्ना का किताब तीसरा अध्याय उसका पांचवा वचन कहता है कि तुम आत्मा से जन्मे गए हो. Okay. Initially we are born of our human parents, born of the flesh, but now we are born of the Spirit. Because God is the Spirit. और शुरुआती तौर पे हम जो है शारीरिक रूप से जन्मे हुए थे परंतु बाद में परमेश्वर का वचन कहता है कि हम आत्मा के द्वारा जन्माए जाते हैं. So when we are born of the Holy Spirit, born again, we are all receive the Holy Spirit in our life. जब हमारा नया जन्म होता है तो हम सभी ने हमारे जीवन में पवित्र आत्मा पाया होता है. 1 Corinthians 6:19 says we are the temple of the Holy Spirit. पहला कुरिन्थियों 10वां अध्याय उसका 19वां वचन कहता है कि हम परमेश्वर के मंदिर हैं. So we all have the Spirit of God when we are born again. जब हमारा नया जन्म हो जाता है तो हमारे सबके अंदर परमेश्वर का आत्मा होता है. But to be anointed of the Holy Spirit, we have to ask God. परंतु पवित्र आत्मा से अभिषेक पाने के लिए हमें परमेश्वर से मांगना होगा. Even Jesus was anointed by the Holy Spirit. यीशु मसीह भी पवित्र आत्मा से अभिषेक पाए हुए थे. When he was 30, he was anointed of the Holy Spirit, and then he started the ministry. जब वो 30वें वर्ष के थे तो उनके ऊपर पवित्र आत्मा का अभिषेक उतरा. उसके बाद उन्होंने अपनी सेवकाई शुरू की. So now, though we are all born again, we need the power of the Holy Spirit to ask God to fill us with the Holy Spirit. अभी हम जो नए जन्म पाए हुए हैं फिर भी हमें परमेश्वर से पवित्र आत्मा की सामर्थ की मांग करनी होगी. And today's message is about that. और आज का जो संदेश है उसी विषय में है. That if we are not sure that we have received the Holy Spirit, we are all born again, the Holy Spirit lives within us, but are we living in the power of the Holy Spirit? और आज जो है हम जानते हैं हमारा नया जन्म हो चुका है, हमें पवित्र आत्मा मिल चुका है, परंतु हमें ये देखना है कि क्या हम पवित्र आत्मा के उस सामर्थ्य के द्वारा जी रहे हैं. So that is Acts chapter 1. प्रेरितों के काम उसका पहला अध्याय. Verse 5 says. पांचवा वचन कहता है. For John baptized with water, but you shall be baptized with the Holy Spirit not many days from now. क्योंकि यूहन्ना ने तो पानी में बपतिस्मा दिया है परंतु थोड़े दिनों के बाद तुम पवित्र आत्मा से बपतिस्मा पाओगे. एंड वर्स 8 सेज यू शैल रिसीव पावर व्हेन द होली स्पिरिट हैज कम अपॉन यू एंड यू शैल बी माय विटनेसेस बोथ इन जेरूसलम एंड इन ऑल जुडिया एंड समेरिया एंड इवन टू द रिमोटेस्ट पार्ट ऑफ द अर्थ. आठवां वचन, परंतु जब पवित्र आत्मा तुम पर आएगा तब तुम सामर्थ पाओगे और यरूशलेम और सारे यहूदिया और सामरिया और पृथ्वी की छोर तक मेरे गवाह होंगे. So when we receive the Holy Spirit, we receive power to live the Christian life. जब हम पवित्र आत्मा को पाते हैं तो हमारे मसीही जीवन जीने के लिए हम सामर्थ को पाते हैं. Otherwise we will think that whatever we are hearing, we have to do with our own strength. नहीं तो हम क्या सोचेंगे कि जो कुछ भी हम यहाँ पे सुन रहे हैं वो सारी चीजें हमें अपने बल से ही करनी होगी. No, but Christian life is dependent on the Holy Spirit. हमारा जो मसीही जीवन है वो पवित्र आत्मा पर निर्भर है. And then other thing is that we have to be a witness for Christ. और दूसरी बात है कि हमें मसीह का गवाह होना है. There will be a desire within us to witness about or stand for Jesus. हमारे अंदर एक इच्छा अभिलाषा होगी कि हम प्रभु यीशु मसीह के लिए खड़े हों, गवाही दें उनकी. Otherwise we'll be very ashamed or we'll be afraid to confess Jesus. नहीं तो क्या होगा कि हम शर्मिंदे होंगे और डर भी जाएंगे यीशु मसीह का स्वीकार करने के लिए, गवाह देने के लिए. Sometimes to carry a Bible and go around, you may feel ashamed sometimes. कहीं बार ऐसा होता है कि बाइबल लेके कहीं जाने के लिए भी हमें शर्म आता है कहीं बार. I'm telling because for me to take a Bible and go out, sometimes I feel what people will think. कहीं मैं अपने बारे में कह रहा हूँ कि कई बार जब मैं बाइबल लेके कहीं जाने के बारे में सोचता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे. But when we love Jesus and we are not bothered about that. जब हम प्रभु यीशु मसीह से प्रेम रखेंगे तो ये बात से हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा. The apostles, before being filled with the Holy Spirit, they were afraid. प्रेरित लोग जो थे पवित्र आत्मा से भरे जाने से पहले बहुत भयभीत थे. In Acts it says that for the fear of the Jews they shut the door. और टेटो के काम में कहा गया है कि यहूदियों के डर के कारण उन्होंने अपने दरवाजों को बंद कर दिया था. But after they were filled with the Holy Spirit they were confident and they were going boldly out. परंतु जब वो पवित्र आत्मा से भर गए उसके बाद बाहर जो है हिम्मत के साथ धाड़स बांधकर वो जाने लगे. So now
about receiving the Holy Spirit, we find something's mentioned in the Word of God. और पवित्र आत्मा को पाने के विषय में हम वनिश के वचन में कुछ बातों को देखते हैं. So we see how the Holy Spirit was poured out, and that gives us an example for us in our own life. हम देखते हैं कि पवित्र आत्मा कैसे उंडाला गया और वो जो है हमारे जीवन के लिए एक उदाहरण देता है हमें. See, we need not take the examples of what we see around many places. और हम जो है आसपास कई जगहों पर जो चीजें देखते हैं उसे अपने लिए उदाहरण के रूप में हर बात को नहीं ले सकते. Many places they speak so much about the Holy Spirit, but what we find is not very much according to the word of God. कई बार लोग जो है बाहरी जगहों में पवित्र आत्मा के विषय में बात तो करते हैं परंतु हम देखते हैं कि वो परमेश्वर के वचन के वचन पे आधारित नहीं है. So maybe some of you have gone to places like that. हो सकता है आप में से कुछ लोग ऐसे जगहों पे गए हों. You will find lot of shouting and lot of things going on happening. वहां पे बहुत सारा चिल्लाना वगैरह होता है, बहुत सारी चीजें वहां पे चलता है. So we see that in the YouTube, we see that in videos. हम उसे YouTube में देख पाते हैं, बहुत सारे वीडियो में भी देखते हैं. Some of us have gone also and been in meetings like that. हम में से कई लोग ऐसे जगहों पे गए भी हैं, सभाओं में हम शामिल भी हुए हैं ऐसे. And all is said that that is the Holy Spirit. और वो वहाँ पे कहा जाता है कि वो पवित्र आत्मा है. But whether the lives are changed, we do not know. यदि वहाँ पे जीवन बदले हैं वो देखेंगे तो हमें नहीं पता. Whether the speech itself is changed. क्या उनकी जो बातचीत है वो बदल चुका है क्या? You know, Brother Zach says that you are filled with the Holy Spirit and you speak in other tongues, but whether your mother tongue is clean. Bhai Zach kehte hain ki aap pavitra atma se bhar gaye hain aur anya bhashaon mein baat karte hain parantu kya aapka jo matrabhasha hai wo shuddh ho gaya hai? At home when you go with your mother tongue, what do? And then you speak about in tongues. So there is a contrary, there are so many things which is mixture, not mixture. So there is some lot of false things have come. और आप जब घर जाते हो तो वहाँ पे मातृभाषा में आप क्या बात करते हो और बाहर जाकर पवित्र आत्मा में हम कैसे बात करते हो तो वहाँ पे बहुत ही विरुद्ध होता है, दोनों वहाँ पे गड़बड़ी हो जाती है दोनों चीज़ के बीच में. I'll just narrate a small story which you know my brother George has spoken many times. और मैं एक कहानी आपको बताना चाहता हूँ जो मेरे भाई जॉर्ज ने कहा था कहीं बार. So there was a couple. एक जोड़ी दंपति थे. Farmer or something. वो किसान थे. He had his cows and all. और उनके पास गाय वगैरह थी. So he would be milking the cow. और वो जो पुरुष है वो गाय को दूध निकालते थे गाय का. And when he milks the cow gives one kick. और जब वो दूध निकालते थे तो उनकी गाय जो है उसे लात मार देती थी. So this fellow would start beating the cow. और ये गाय को मारने लग जाता था. And start cursing there. और उसे श्राप देने लग जाता था. So then they went for a meeting. और फिर वो सभा जाते हैं. And it was about the Holy Spirit. और वहाँ पे पवित्र आत्मा के बारे में बताया जाता है. And then he said, it was preached about the Holy Spirit, so he said, I have received the Holy Spirit. जब हमें पवित्र आत्मा के बारे में बांटा जाता है तो ये कहते हैं कि हाँ मैंने पवित्र आत्मा को पा लिया है. Wife said, we'll see. पत्नी बोलती है हम देखेंगे. So when the milking started, फिर वो जाके वापस से गाय का दूध निकालता है. The cow gives a kick. फिर से वो जो गाय है वो लात मार देती है. And he starts beating and cursing that cow. वापस से ये जो है उसे मारने लगता है, उसे कोसने लगता है. Wife says, you have not received it. पत्नी बोलती है कि तुमने तो पाया नहीं पवित्र आत्मा. Next meeting he goes, prays, now I've got it. और दूसरी बार भी सभा में जाता है, वो प्रार्थना करता है और कहता है कि हाँ मैंने अब पवित्र आत्मा को पा लिया है. We'll see. पत्नी बोलते हैं देखेंगे. He goes to the for the milking. और फिर से वो गाय का दूध निकालने जाता है. Cow kicks him. वापस से गाय लात मारती है. Again the cursing and beating starts. वापस से मारना और कोसना शुरू हो गया इसका. Wife says, not happened yet. पत्नी कहती है कि अब तक नहीं पाया है तुमने. Again he goes and he prays. And he says, now I got it. और फिर वापस वो जाते हैं, प्रार्थना करता है और कहता है कि अब मैंने पा लिया है. And milking starts. और फिर से वो दूध निकालना शुरू करता है गाय का. While the cow kicks. गाय लात मारती है. And this fellow, what he does at that time is he hugs the cow. और उस समय वो ये क्या करता है, उस गाय को गले लगा देता है. Okay. Wife said, now you got it. तब पत्नी कहते हैं कि अब तुम्हें मिल गया है. Okay. So brothers and sisters, we speak about the Holy Spirit only when there is a change in the life. The Holy Spirit is holy, will come and make us holy.
और जब भी हम पवित्र आत्मा के बारे में बात करते हैं भाइयों बहनों, पवित्र आत्मा जो है हमें पवित्र बनाता है जब वो आता है, तो हमारे जीवन में एक बदलाव आता है जब वो हमारे जीवन में होता है। We can have beautiful songs and it looks like the Holy Spirit is around। हो सकता है कि हम सुंदर सुंदर गीतों को गाते हो और ऐसा दिख रहा हो कि पवित्र आत्मा है चारों तरफ। And the lives will be completely different। और जो जीवन है वो एकदम से बदले हुए होंगे। Lives can be more, people say, many, our singers also, that immorality going on. Sorry, brother. It's immorality. और व्यभिचार के बारे में बोलते हैं लोग। So this is very serious. तो ये बहुत ही गंभीर है। Holy Spirit will make us holy. पवित्र आत्मा जो है वो हमें पवित्र बनाता है। Holy Spirit will change our character. वो हमारे चरित्र को बदलता है। And that is the in, that is the God, that is what God intends. तो परमेश्वर की इच्छा यही है। Okay. So we all need the Holy Spirit. हम सभीओं को पवित्र आत्मा की जरूरत है। And if you are not sure that one preacher was saying recently when I heard a message, he says, he asked somebody, did you receive the Holy Spirit? I don't know. I may have received it. और एक प्रचारक को मैंने ऐसे ये कहते हुए हाल ही में सुना कि किसी व्यक्ति को उन्होंने पूछा कि क्या आपने पवित्र आत्मा को पाया है, तो वो व्यक्ति कहते हैं कि मुझे इस बात का निश्चय नहीं कि पाया है कि नहीं। See, when we can confidently say that the Holy Spirit lives within me and works within me and he is in me, then till that time we should not settle ourselves. देखिए, जब तक हम हिम्मत से ढाढ़स बांध के ये नहीं कह सकते कि पवित्र आत्मा हमारे अंदर रहते हैं, हमारे अंदर काम करते हैं, तब तक हमें कोई ऐसा पक्का उत्तर नहीं देना चाहिए। One important thing is Romans chapter 8 verse 9. एक और महत्वपूर्ण बात, रोमियो 8वां अध्याय उसका 9वां वचन। However, you are not in the flesh, but in the spirit, if indeed the spirit of God dwells in you. But if anyone does not have the spirit of Christ, he does not belong to him. परंतु जबकि परमेश्वर का आत्मा तुम में बसता है, तो तुम शारीरिक दशा में हो, परंतु आत्मिक दशा में हो। यदि किसी में मसीह का आत्मा नहीं, तो वह उसका जन नहीं। So, if we are not, we must be sure that the Holy Spirit lives within us. तो हमें इस बात का निश्चय होना चाहिए कि पवित्र आत्मा हमारे अंदर वास करता है। Then there's another verse in 16, Romans chapter 8, verse 16. और एक वचन है रोमियो 8वें अध्याय उसके 16वें वचन में। The Spirit Himself, that means the Holy Spirit Himself, bears witness with our spirit that we are the children of God. आत्मा आप ही, यानी कि पवित्र आत्मा आप ही हमारी आत्मा के साथ गवाही देता है कि हम परमेश्वर की संतान हैं। So this is very important that each one of us should be able to know that we are children of God because the Holy Spirit witnesses within us. और हम सभी जो है ये हमें पता हो जाए कि हम परमेश्वर के संतान हैं, क्योंकि पवित्र आत्मा जो है हमें गवाही देता है। Similarly, I believe the Holy Spirit will witness whether we have the Holy Spirit within us. और मुझे यही विश्वास है कि पवित्र आत्मा जो है हमें गवाही देगा कि क्या सच में हमारे अंदर पवित्र आत्मा है। But if we have not received the Holy Spirit, then today I want to share some things. यदि हमने पवित्र आत्मा को नहीं पाया है, तो आज मैं कुछ बातों को बांटना चाहता हूँ। If you have not received the anointing of the Holy Spirit, अगर आपने पवित्र आत्मा के अभिषेक को नहीं पाया है, and not received the power and the grace to be a witness for Him, और आपने यह सामर्थ्य अनुग्रह नहीं पाया ताकि आप उसके एक गवाह बन सको, then we see the examples of the Word of God, फिर हम परमेश्वर के वचन से कुछ उदाहरणों को देखते हैं, and that is found in Acts chapter, Acts, और वो है प्रेरितों के काम में। So, what is found in Acts is a perfect example for all of us. और जो कुछ भी काम में है वो हमारे लिए जो है बहुत ही उत्तम एक उदाहरण है। We don't want any experience which is outside the word of God. We don't want any experience which is outside the word of God. हमें कोई भी ऐसा अनुभव नहीं चाहिए जो कि परमेश्वर के वचन के बाहर हो। People say, oh, this is happening, this is, but it's not in the word of God, then I'm not confident about it. लोग कहेंगे कि यहाँ हो रहा है, वो हो रहा है, अगर वो परमेश्वर के वचन पे नहीं है, तो मुझे इस बात पर निश्चय नहीं होना चाहिए। Any manifestations which is outside the word of God, I'm not confident about it. जो कुछ भी प्रकट जो है परमेश्वर के वचन के बाहर हो रहा हो, मुझे उस पर जो है याव नहीं बांधना चाहिए उन बातों पर। So we find that about receiving the Holy Spirit, there are quite a few references. One, the first time it happened the day of Pentecost. सबसे पहले जो होता है पवित्र आत्मा का प्राप्त करना वो पेंटिकोस्ट के दिन होता है। We'll read that Acts chapter 2 verse 4. हम उसे पढ़ सकते हैं प्रेरितों के काम दूसरे अध्याय उसके 4वें वचन में। And they were all filled with the Holy Spirit. You can read the whole chapter
2 to get the full understanding. आप प्रेतों के काम का जो दूसरा अध्याय पूरा पढ़ सकते हैं उसकी पूरी समझ मिलने के लिए. And they were all filled with the Holy Spirit and began to speak with other tongues as the Spirit was giving them utterance. और वे सब पवित्र आत्मा से भर गए और जिस प्रकार आत्मा ने उन्हें बोलने की सामर्थ्य दी वे अन्य अन्य भाषा बोलने लगे. Then there are other 6 other instances where it's mentioned in Acts. और भी 6 घटनाएं हैं जो कि प्रेतों के काम में ही लिखा हुआ है. If you want to note down that, you can note it down. अगर आप लिखना चाहते हो तो आप लिख सकते हैं. In Acts chapter 4 verse 31. प्रेतों के काम 14 अध्याय उसका 31 वचन. Acts chapter 8 verse 17. और प्रेतों के काम 8 उसका 17 वचन. Acts chapter 9 verse 17. प्रेतों के काम 9 उसका 17 वचन. Acts chapter 10 verse 44. और प्रेतों के काम 10 उसका 44 वचन. This is Acts chapter 10 is about Cornelius and his family, the Gentiles who became believers. प्रेतों के काम 10वें अध्याय में जो है कॉर्नेलियस उसके परिवार के बारे में है जो कि अन्य जाति से थे उन्होंने प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास किया. They were so hungry that they just heard the word of God. वो इतने भूखे थे कि उन्होंने सिर्फ परमेश्वर के वचन को सुना था. As they heard the word of God, they were filled with the Holy Spirit. और जैसे ही वो परमेश्वर का वचन सुन रहे थे तो पवित्र आत्मा से वे भर गए. And then Peter said, "Now what can stop them from getting baptism?" फिर पत्रस ने कहा कि इन्हें बपतिस्मा लेने से क्या चीज रोक सकती है? Then Acts chapter 19 verse 19 the believers in Ephesus. और फिर प्रेतों के काम 19वें वचन में हम एफेसस के जो विश्वासी थे उनके बारे में देखते हैं. They were believers but they did not hear about the Holy Spirit. वो विश्वासी थे परंतु उन्होंने पवित्र आत्मा के बारे में सुना नहीं था. They were born again but they did not hear about this anointing of the Holy Spirit. वो नए जन्म पा चुके थे परंतु उन्होंने पवित्र आत्मा के अभिषेक के विषय में नहीं सुना था. And Paul laid hands and they received the Holy Spirit. और पौलुस ने उनके ऊपर हाथ रखे और उन्होंने पवित्र आत्मा पाई. So brothers and sisters, I'm going to speak now about a very important thing. Children, you also can listen. और अब मैं भाइयों बहनों एक महत्वपूर्ण बात करने वाला हूँ. बच्चों आप भी सुन सकते हैं. Children, you'll be surprised that even children of 8 years, up to 8 years, have received the Holy Spirit. और बच्चे भी आश्चर्य होंगे कि जो बच्चे 8 साल के हैं उन्होंने भी पवित्र आत्मा पाई है. I've heard about David Wilkerson when he was 8 years old, he received the Holy Spirit. मैंने डेविड विल्कर्सन के बारे में सुना है जब वो 8 के ही थे तब उन्होंने पवित्र आत्मा को पा लिया था. So you can pray and God will fill you. आप प्रार्थना कर सकते हैं परमेश्वर आपको भर देंगे. And to receive the Holy Spirit's filling, there's a one chapter we must read. That is Luke chapter 11 verse 5 to 13. लूका 11वां अध्याय उसके 5 से लेके 13वां वचन में पवित्र आत्मा के भरने के विषय में हम दे सकते हैं. So we know that the story is like this. There was a person who had a friend. तो वहाँ पे हम एक कहानी ऐसा देखते हैं कि एक मित्र था, एक व्यक्ति था जिसका मित्र होता है. For time's sake, I'm just narrating it. मैं अभी के लिए सिर्फ कहानी बता रहा हूँ. There was a man who had a friend who came to him in the night. एक मनुष्य होता है, उसका मित्र होता है, वो आधी रात को उसके पास आता है. And he didn't have anything to give him. और इस व्यक्ति के पास अपने मित्र को देने के लिए कुछ नहीं होता. So he went to another friend's house. और ये व्यक्ति जो है दूसरे अपने मित्र के पास जाता है. Please give me some bread. उसके घर जाकर ये पूछता है कि मुझे कुछ रोटियां दे दो. So I can give my guests. ताकि मेरे पास जो मेहमान आया है उसे मैं दूं. And that also in the night, midnight. वो भी एकदम आधी रात को. So that friend said, "Don't disturb me because it's night and we're all sleeping." और उस दोस्त ने कहा कि मुझे परेशान मत करो क्योंकि ये रात है, हम सब सो रहे हैं. So what this friend did? Did he go away? तो ये दोस्त ने क्या किया? क्या वहाँ से चला गया? Again he knocked. खटखटाता रहा ये. No, it's already late. No, not now. और वो कहने लगा कि बहुत देरी हो चुकी है, अभी नहीं. And still knocked. फिर भी वो खटखटाता रहा. Please. कृपया दो. Okay. Take. फिर ये परेशान कहा ठीक है ले लो. And he gave him the bread so he could give his friend. और उसने इसे रोटी दिया ताकि वो अपने मित्र को दे सके. So there are 3 steps for you can say to receive the Holy Spirit. तो हम कह सकते हैं कि पवित्र आत्मा पाने के 3 कदम होते हैं. One is a thirst and a desire. सबसे पहली बात एक प्यास और अभिलाषा. Is it a desperate need for? क्या वहाँ पे एकदम से जरूरत है उसकी? Now this man, if he would have on the first refusal, if he would have gone, that means he would have not considered it as very desperate. अगर पहले ही खटखटा के उसे नहीं मिला तभी वहाँ से जा चुका होता, इसका मतलब ये है कि इसको इतना जरूरत नहीं है. Many times when we ask the Lord to fill us with the Holy Spirit, कहीं बार अब जब परमेश्वर को कहते हैं कि हमें पवित्र आत्मा से भर दीजिए, nothing happens, कुछ भी नहीं होता तब, then we give up. फिर हम ये आप छोड़ देते हैं. Then we are not like this man.
हम ये मनुष्य के जैसा नहीं है फिर. सो फर्स्ट थिंग इज थर्स्ट. सबसे पहली बात प्यास. अ रियल डिजायर फॉर द होली स्पिरिट. एक अच्छा सच्चा एक अभिलाषा पवित्र आत्मा के लिए. ओके आई एम टेलिंग ईच वन ऑफ अस टू रियली सीक द वे वी सीक गॉड. तो हम मैं चाहता हूँ कि हम में से हर एक लोग जो है ऐसे ही परमेश्वर की खोज करें. एंड देन व्हेन वी हैव दैट नीड वी आस्क गॉड. जब हमारी इसको जरूरत होती है तो हम परमेश्वर से मांगते हैं. दैट मैन वेंट एंड आस्क्ड इन द मिडनाइट. ही वेंट एंड आस्क्ड दैट मैन. इस आधी रात को इस व्यक्ति ने उस व्यक्ति से जाके मांगा. सो वी हैव टू आस्क गॉड. तो हमें परमेश्वर से मांगना है. द वर्ड ऑफ गॉड सेज इन दैट लूक चैप्टर 11 दैट आस्क मींस परसिस्टेंट आस्किंग. और लूका की किताब 11वें अध्याय में परमेश्वर का वचन कहता है मांगना यानी कि लगातार मांगते रहना. कीप आस्किंग. मांगते ही रहना. इफ यू लुक इन NASB इन द मार्जिन इट सेज कीप आस्किंग. NASB के अगर कोने में आप देखेंगे तो वहां पे कहा गया है कि लगातार मांगते ही रहना. दैट शोस वी आर डेस्परेट एंड वी नीड द होली स्पिरिट. तो वो दिखाता है कि हम बहुत ही इच्छुक है, बहुत ही जरूरतमंद है पवित्र आत्मा की. एंड देन द नेक्स्ट देन इट सेज इन द लूक चैप्टर 11 वी विल जस्ट रीड दैट. तो बाद में कहा गया है लूका 11वां अध्याय में हम पढ़ेंगे उसे. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. बहुत ही महत्वपूर्ण है ये. ओके. It says in verse 10, For everyone who asks receives, and he who seeks finds, and to him who knocks it shall be opened. Verse 10. वाक्य 10 में कहा गया है क्योंकि जो कोई मांगता है उसे मिलता है और जो ढूंढता है वह पाता है और जो खटखटाता है उसके लिए खोला जाएगा. Verse 11 says, Now suppose one of you fathers asked by his son for a fish, will he give him a snake instead of a fish? Or if he asked for an egg, will he give a scorpion? 11वां वचन. तुम में से ऐसा कौन पिता होगा कि जब उसका पुत्र रोटी मांगे तो उसे पत्थर दे या मछली मांगे तो मछली के बदले उसे सांप दे. Then verse 13 says, If you then being evil know how to give good gifts to your children, how much more shall your heavenly Father give the Holy Spirit to those who ask him? फिर 13वां वचन में कहा गया है सो जब तुम बुरे होकर अपने लड़के वालों को अच्छी वस्तुएं देना जानते हो तो स्वर्गीय पिता अपने मांगने वालों को पवित्र आत्मा क्यों ना देगा. सो हियर इट सेज हाउ मच मोर द हेवनली फादर इज डिजायरिंग टू गिव द होली स्पिरिट टू अस. तो यहाँ पे कहा गया है कि स्वर्गीय पिता जो है अपने मांगने वाले को पवित्र आत्मा कितना इच्छा पूर्वक देना चाहता है. दैट वी शुड कीप इन आवर माइंड. तो इसे हमें अपने मन में रखना चाहिए. समटाइम्स वी थिंक दैट यू नो बिकॉज वी आर नॉट सो गुड इनफ गॉड इज नॉट गोइंग टू गिव. कई बार हम ऐसा सोच सकते हैं कि हम इतने अच्छे नहीं हैं तो हो सकता है परमेश्वर हमें ना दे ये वरदान. I am falling so much, I am committing so much sin. God doesn't think I will give me the Holy Spirit. मैं बहुत बार गिर जाता हूँ, मैं बहुत सारे पापों में पड़ जाता हूँ तो परमेश्वर नहीं लगता है कि मुझे पवित्र आत्मा देंगे. God wants to give for every one of us the Holy Spirit. तो परमेश्वर जो है हम में से हर एक को पवित्र आत्मा देना चाहते हैं. Because that's the best gift that He wants to give us. तो ये सबसे उत्तम वरदान है जो परमेश्वर हमें देना चाहते हैं. We should be confident that He wants to give us. तो हमें इस बात का ढाढ़स बांधना चाहिए कि हाँ वो हमें देना चाहते हैं. It doesn't matter how our condition is. इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि हमारी हालात कैसे हैं. Okay? Because when the Holy Spirit comes, He will be changed. क्योंकि जब पवित्र आत्मा हमारे अंदर आएगा तो हम बदल जाएंगे. And if we want to change, we need the Holy Spirit. और जब हमें बदलना हो तो हमें पवित्र आत्मा की जरूरत है. So if we ask Him, God knows our desire. और जब हम मांगते हैं तो परमेश्वर हमारी इच्छा को जानते हैं. God will give. और परमेश्वर देते हैं. So first we have to thirst. सबसे पहली बात प्यास. We have to ask, keep asking. और फिर लगातार मांगते रहना है. And then So I put the Bible there and he took it. जब मैंने बाइबल को ऐसे रखा तो उन्होंने वो ले लिया. So when we ask, God is putting his hand. जब हम मांगते हैं तो परमेश्वर अपना हाथ बढ़ाते हैं आगे. We have to receive. हमें उसे स्वीकार करना है. Because God wants to give. क्योंकि परमेश्वर देना चाहते हैं. That is faith. तो विश्वास है. When we came to salvation, we accepted Christ's forgiveness. जब हमने उद्धार पाई तो हमने परमेश्वर यीशु मसीह की क्षमा को पाई. सेम वे व्हेन गॉड इज गिविंग, लॉर्ड आई थैंक यू, जस्ट थिंक. और जब प्रभु देते हैं तो हम परमेश्वर को धन्यवाद देते हैं, उसके उससे स्वीकार लेते हैं. वी शुड नॉट वेट फॉर अ फीलिंग. तो हम एक एहसास के लिए रुके ना, इंतजार ना करें. व्हेन वी हैव आस्क्ड एंड वी रिसीव बाय फेथ, गॉड विल डू द रेस्ट. जब हम मांगते हैं और विश्वास के द्वारा उसे पाते हैं और परमेश्वर बाकी के कार्यों को करेंगे. तो भाइयों बहनों पवित्र आत्मा को पाने का यही तरीका है. मैं सभियों को प्रोत्साहित करना चाहता हूँ कि जिन्होंने भी पवित्र आत्मा के अभिषेक को अभी तक पाया नहीं है तो प्राप्त करें. थर्स्ट. प्यास रखो. एंड कीप आस्किंग.
लगातार मांगते रहो and receive. और उसे प्राप्त करो. One day you will get the witness that you have God has answered your prayer. और एक दिन आपको एक गवाही मिलेगी कि परमेश्वर ने आपकी प्रार्थनाओं का उत्तर दिया है. Last thing is after this we have to be continuously filled with the Holy Spirit. और आखिरी बात इसके बाद जो है हमें लगातार पवित्र आत्मा से भरे रहना है. Ephesians chapter 5 verse 18 says be filled with the Holy Spirit. Do not be drunk with wine but be filled with the Holy Spirit. प्रेरितों के एफिसियों के पत्र की पांचवा अध्याय उसके 18 वचन में लिखा हुआ है कि पियक्कड़ मत बनो परंतु पवित्र आत्मा से भरे रहो. सो वी विल स्पीक अबाउट दैट इन द नेक्स्ट टाइम. और इसके बारे में हम अगली बार देखेंगे. बट ऑल ऑफ अस नीड टू बी फिल्ड डेली विद द होली स्पिरिट. हम सभीों को जो है प्रतिदिन पवित्र आत्मा से भरे रहने की जरूरत है. दिस मैसेज इज फॉर दोज हु हैव नॉट श्योर ऑफ receiving the Holy Spirit, anointing the Holy Spirit. ये संदेश उनके लिए है जो कि पवित्र आत्मा को पाना या उसके अभिषेक को पाने की बात को लेकर निश्चित नहीं है. So we'll have a small time of prayer after a little while. कुछ समय के बाद हमारे पास प्रार्थना के लिए समय होगा. Just to make us do that asking. तो वहाँ पे हम प्रभु से मांगने की जो बात है वो कर सकते हैं.